just let's finish it quickly. I think my speech. The way I talk, I find that stylish. I think Sonam Kapoor, unanimously, I mean, she's the best dressed in the industry, and my all-time favorite evergreen is Audrey Hepburn. I love her English way of dressing. This is by my friend, one of my friends, Shivani, and the next piece is by Neha Lulla. I always wear her stuff, so go, you should all go buy some jewelry from her. Done? नहीं, आई थिंक बहुत ज़्यादा आप कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा करप्ट करते हो तो वो क्योटिक हो जाता है, एंड आई डोंट लाइक योर्स टू मच. आई थिंक सिंपल इज क्वाइट क्लासिक. सबके मन में कहीं ना कहीं सवाल तो है कि आर वी सून गोइंग टू हियर द वेडिंग बेल्स. व्हेन दैट हैपेंस एवरीवन विल नो. थैंक यू. आप दूसरा क्वेश्चन पूछिए अब. I want to say thank you, I guess, first of all, for saying that. Or I think in the industry, Ragini, Sanjida, Karishma Tanna, I think they all are very good, very nicely dressed. अभी मैंने बोला, आई थिंक रागिनी, करिश्मा, संजीदा, दे ऑल आर वेरी वेरी नाइसली ड्रेस्ड इन टेलीविजन. थैंक यू. मेरा स्टाइल आइकॉन सारा जेसिका पार्कर. और बॉलीवुड या टीवी इंडस्ट्री में कर लो. टीवी में आई लव मोनी, शी वाज वेरी गुड क्लोथ. आई लव संजीदा, मोनी इज माय फेवरेट. ओके. और बॉलीवुड में? बॉलीवुड में बहुत सारे हैं. ओके. इतने सारे माइक एक साथ पूछो. मेरा आज मैं बहुत ही सिंपल कपड़े पहन के आया हूँ. आज मैंने बहुत ही रेगुलर स्टाइल रखा, एक जैकेट, एक टी शर्ट, बस सिंपल, वही एक स्टाइल, एक सिंपलिसिटी. मेरा स्टाइल आइकन, देखो मुझे अमिताभ बच्चन जी जो भी करते थे वो पसंद आता था, और वही है मेरे स्टाइल आइकन, और बहुत ही अच्छे एक्टर हैं तो मुझे बहुत पसंद है. हाँ जी, क्या पूछ रहे थे आप? स्टाइल यार, जो भी आप पहन के निकल जाएं, जो आप कैरी कर लें, जो लोगों को पसंद आ जाए, वही स्टाइल है. हाँ, इस अवार्ड में आज मैं भी नॉमिनेटेड हूँ. लेट्स सी, बेस्ट नेगेटिव स्टाइल इन समथिंग समथिंग आई बी नॉमिनेटेड, तो देखो शायद मिल जाए. लेट्स सी. हाँ, बस देखेंगे कौन कितना स्टाइलिश है, ये पता करेंगे आज सारे लोग. चलो, थैंक यू. मैं एक्चुअली 9:30 बजे तक शूटिंग कर रही थी, और ये आउटफिट भी जो है वो लास्ट मिनट मुझे पता चला कि ये स्टाइल अवार्ड्स है तो टिपिकल इंडियन ड्रेस कोड नहीं है, तो मैंने घर से मंगवाया मेरे हस्बैंड के साथ से. इट वॉज अ वेरी लास्ट मिनट थिंग, आधे घंटे में तैयार हुई मैं. सो माई सिंप्लिसिटी आई गेस.
आई डोंट बिलीव इन डूइंग टू मच और गोइंग टू ओवर द टॉप. मैं मिनिमलिस्टिक रखती हूँ, सो आई थिंक दैट्स माय स्टाइल. मतलब ये आपका इंडस्ट्री का स्टाइल आइकॉन कौन है? करीना कपूर. थैंक यू सो मच. सॉरी, व्हाट सर, कैन यू कमेंट? श्योर. ही वाज दिस पर्सन हु इज रिस्पांसिबल फॉर योर आउटपुट टुडे? No, no, he's my husband. Yeah, okay. Yes, he brought. Sense, yes. I thought he was asking me if he's styled my look or something. Then no. Yes, yes, he brought my clothes from home today. I was the courier. Yeah. Definitely. I don't know about that. Like I said, I was the courier today. It wasn't easy for him to pick stuff up from different places in the house. Let's just say that. Sir, what do you like to say about your wife, Adarsh? And of course, this glamorous wife ka aapko award milna chahiye. I think she is the best. That's why I married her. So, jo bhi award ho, sab inhe mile. And what do you think about her performance in the show? We love it. Especially actually the first week of the show, when Ronit's entry was actually not done. So she was returning to TV after 7 years and she still managed to hold ground for the first week. She felt very proud and impressed with what she could do. Thank you so much. Thank have a pleasant day. Thank you. Thank you, sir. Shikha, I have to ask, I have to find out. I should say, speak to my family. Yeah, I'll just let you know. Sorry. What do I do? Yeah, please come. Right? Yeah. Hi, how are you? Like people are perceiving you as the top style icon these days. How about being a part of the TV industry as well? Oh, I would love to be in the TV industry, but you know, I've not had any offers so far. I think TV is also sort of opening up and coming up with a lot of new ideas. So it'd be really exciting. But no, unfortunately, I've not had any offers. Which capacity mein aaj aap yahan shamil ho rahi ho? Like presenting an award, getting. Actually, main award present kar rahi ho, aur meri film Margarita with a Straw is also being promoted here. We're showing our trailer because it's also about style being, you know, more than just what you wear and your personality coming out. Or you know, there's pride in being different, and style is about being different and standing out in what you wear and who you are. क्योंकि आपको टीवी देखती हैं, आपको कौन मतलब ज़्यादा stylish लगता है? कौन ज़्यादा stylish लगता है? I mean, I don't watch a lot of TV, but I would say Ronit Roy is pretty stylish. Yeah, about among female? You I have no idea. I don't know. I can't think of. Somebody who's really I'm thinking of film names, yeah, Neha Dhupia. But she's not in TV. Shiva Chadda. Yeah, she's pretty stylish. I know her personally and she wears a lot of cool clothes. And what about your style tonight? My style tonight, yeah, I'm wearing Nita Lula tonight, and it's a you know, it's a suit, an Indian suit, and very, very plain and black and matrix like. So I like it a lot because it's different and it's comfortable, and you know, I can be a boy and a girl at the same time. Tell me, Mr. Aamir Khan saw your film and he was very appreciative about it. Ji. Any words for him? His birthday tomorrow, tonight, Lonavala. Oh, kya baat hai! Happy birthday, Aamir. I didn't know it was your birthday. I hope you have a wonderful time. It's just, I mean, he already knows. I've spoken to him. He's been wonderful promoting Margarita with us. And you know, it's great to have his support on this film. So yeah. Are you going to Lonavala for? No, I've not been invited. Okay. One more thing about Mr. Aamir Khan is Sachin Tendulkar has proposed a ban on the toll nakas. Toll nakas, which you have to go from like Mumbai to outside Mumbai. Wow, I don't know anything about this. I don't know enough information, so I can't make any point of view. Asking, like, long queues happening in the pamphlets. See, the idea of a toll naka is to pay for the highways that you're going on. So I really don't know. I need to research before I answer that question. But after the it has been the bill has already been paid for the. मुझे पढ़ना है पहले. इसके बाद में बात करते हैं। हैव अ प्लेजेंट इवनिंग। वी आर वेटिंग योर फिल्म विद क्रॉस फिंगर्स। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। व्हाट विजुअल? यस।
के ऑफिस में सही नाम डालोगे ना, पश्चाताप करना है। मेरे लिए ओरिजिनलिटी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है स्टाइल में, और मैं कुछ भी पहनूं, आई वांट टू बी ट्रेंड सेटिंग एंड नॉट अ ट्रेंड फॉलोअर। तो मैं ब्लाइंडली किसी भी स्टाइल को फॉलो नहीं करती, एक ओरिजिनलिटी या क्या कहते हैं, एक कंफर्ट लेवल भी होना चाहिए कि मुझे आई शुड नॉट फील स्ट्रेंज वेयरिंग एन आउटफिट, यू नो आई हैव टू फील कंफर्टेबल वेयरिंग इट। And that's that. शिल्पा आज एक तो तुमने अपना लाइन लॉन्च किया, काफी लोग नए नए ये आ रहे हैं, इस इसको ट्रेंड कैसे लगता है, आपने शुरुआत की इसमें? आई डोंट नो मैंने शुरुआत की कि नहीं, लेकिन एकता का जो लाइन है एक एक्सक्लूसिवली विल बी शोन ऑन बेस्ट डील टीवी, जो बहुत अच्छी बात है, हमारे चैनल पे दिखा जाएगा। और या आई फील इट्स रियली फैंटास्टिक, लोग बहुत फॉलो करते हैं टीवी स्टार्स को, उनके स्टाइल कोशंट को, और एप भी करना चाहते हैं उनके ड्रेसिंग को, उनके ज्वेलरी को। तो इस किस्म का लाइन जो है, जो एकता ने शुरू किया है, मुझे लगता है बहुत वेलकम होगा और लोग बहुत एक्सपेक्ट कॉम्पिटिशन होगा। और आप लोगों ने ज़्यादा मतलब कि किसके कपड़े ज़्यादा बिकेंगे? अच्छा है ना, अगर एकता के कपड़े बिकेंगे तो मेरे चैनल को फ़ायदा होगा। आप डांस रियलिटी शो को इस बार जज बनेंगे या नहीं? ज़रूर बनूंगी, लेकिन किस चैनल पे बनूंगी ये नहीं पता मुझे। थैंक यू। सेंसर बोर्ड के लिए काफी इश्यूज आ रहे हैं। शिल्पा शिल्पा प्रोड्यूसर आप क्या कहना चाहते हैं? अच्छा शिल्पा स्टाइल से क्या वास्ता? अच्छा शिल्पा विजुअल फॉरवर्ड योर कमेंट। शिल्पा विजुअल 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 शिल्पा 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 मेरे हेयर ड्रेसर ने बहुत प्यार से ब्रोच लगाया। शिल्पा कभी किसी टीवी शो में बहू बन के आना पसंद करेंगे आप? टाइम नहीं है, मतलब बहू बनने का, मतलब टीवी पे बहू बनने का। थैंक यू, थैंक यू सो मच। यस यस यस, हेलो। आई थिंक जैसा कि आपने कहा, यू नो मोस्ट स्टाइलिश लोगों का अवार्ड है, सो नो डाउट यहाँ पे जो भी हैं वो स्टाइलिश हैं, एंड आई एम श्योर इट्स ऑल एफर्टलेस। किसी को भी बहुत ज़्यादा ट्राई करने की कोशिश नहीं पड़ती, बिकॉज वो नेचुरली स्टाइलिश हैं। मेरी नहीं, मुझे बचपन में सिखाया गया था खुद की तारीफ ना करना बुरी बात है, तो मुझे इस सवाल से बख्शिए। यू कैन टेल मी, आप मुझे बता सकती हैं। थैंक यू। आपके स्टाइल आइकॉन कौन है इंडस्ट्री, बॉलीवुड इंडस्ट्री या टीवी इंडस्ट्री में आप? आई थिंक आजकल सभी बहुत स्टाइल कॉन्शियस हैं, बहुत ही स्टाइल अवेयर हैं, एंड आई डोंट थिंक कोई बचा है जिनको स्टाइल अवेयरनेस ना हो अभी। नहीं, फेवरेट कलर तो बिल्कुल नहीं है। माय फेवरेट कलर इज वाइट एक्चुअली। सॉरी, स्ट्रॉन्ग विल टू विन द अवार्ड, ये स्टाइल अवार्ड्स है। आई थिंक इसे सारे लोग काफ़ी लाइटली और यू नो एंटरटेनिंगली लेते हैं। ये कोई यू नो ये सोशल वर्क या किसी यू नो बहुत आई डोंट थिंक पीपल अप्रोच इट लाइक दैट, एंड आई डोंट थिंक दे शुड अप्रोच इट इन अ स्पिरिट ऑफ गुडविल एंड बॉनहमी एंड यू नो इंडस्ट्री, हाँ, एज अ कन्विवियल इवेंट। इट्स पॉसिबल, आगे जाके कुछ भी हो सकता है। किस तरह का होगा? स्टाइलिश होगा, स्टाइलिश होगा।
catch me down there, you didn't catch me. Good, I look 10 feet tall. पता नहीं स्टाइल अवार्ड है इसलिए वाइफ ने कहा कि बहुत सारा कपड़ा पहन के हो इसलिए बहुत सारा कपड़ा पहन कर आया देखूंगा अंदर जाने के बाद पहला साल है सो आई विश देम ऑल द बेस्ट एंड आई एम श्योर इट्स गोना बी अ रॉकिंग अफेयर शबी कांची आप लोग साथ में हैं तो आप दोनों से जानना चाहेंगे कि कांची आपको शबी की सबसे स्टाइलिश चीज क्या लगती है शबी आपको कांची की सबसे स्टाइलिश चीज क्या लगती है कांची के बारे में सब कुछ ही स्टाइलिश लगता है इसलिए शादी किया है मैंने कांची से आई थिंक शी इज ब्यूटीफुल एंड शी कैरीज अ सेल्फ रियली वेल हाय समी ये जंगल में भागता है ये जंगल में भागता है और ही जस्ट स्टाइलिश ओवरऑल आई जस्ट लव एवरीथिंग अबाउट हिम ओके थैंक यू थैंक यू अरे पता नहीं आप इंटरव्यू ले रहे हो तो शायद होगा आप इंटरव्यू ले रहे हो तो शायद होगा एक्चुअली मैं क्रिकेट खेलता हूँ एक्टिंग में साइड बिजनेस है आई एम अ क्रिकेटर कांची हमने देखा है कि इंस्टाग्राम पे आप अपने बेटी का पिक्चर डालती लेकिन उसकी शक्ल नहीं दिखती तो हर्ट हुई है कब जब वो एक्टिंग शुरू करेगा तब थैंक यू सेट पे पूछ लेंगे कल compliment well it's a gown it's a black and white gown and it's by BB and I hope I'm looking good so aapka compliment to mile gaya monica yahan par style ki baat ho rahi hai aap style ko kaise define karte ho I think style is something more personal jo aapka individual hota hai jo aapka style hai aap it talks about your choice I like to have I'm a lot into I think the most important thing is fitting of your outfit because fitting achhi hogi to aap comfortable rahoge and agar aap comfortable ho to aapke face pe smile hogi aap confident rahoge so that's very important for to carry any dress the confidence and the ease the comfort so wo sabse zyada important hoti hai and mujhe cuts kafi pasand hai fall of the fabric should be good and cuts mujhe zyada acche lagte hain मुझे ज़्यादा एम्ब्रॉयडर्ड एंड हैवी चीज़ें नहीं अच्छी लगती हैं सो दैट्स माय स्टाइल सिंपल एलिगेंट टेलीविजन आपको काफ़ी स्टाइलिश माना जाता है लेकिन आपके अलावा आप किसे स्टाइलिश मानते हैं टेलीविजन में कहना से बॉलीवुड में थोड़ा इजियर हो जाता है बॉलीवुड में आई वुड से अगर हम इंडियन आउटफिट्स की बात करते हैं तो सोनम कपूर डेफिनेटली हम सबको ही पता है शी इज़ वेरी स्टाइलिश एंड शी इज़ गॉट अमेजिंग चॉइस स्पेशली व्हेन इट कम्स टू इंडियन शी इज़ लवली वेस्टर्न में आई लाइक दीपिका पाडुकोण आई थिंक शी इज़ गोइंग वेरी इंग्लिश सो दीपिका की चॉइस मुझे बहुत अच्छी लगती है आलिया इट्स ऑल्सो वेयरिंग यूथ ओरिएंटेड जो यू नो लाइट क्लोथ रहते हैं वो अच्छे लगते हैं मुझे कैजुअल्स में जो आउटफिट्स आलिया पहनती है वेल
आज का जो अवार्ड फंक्शन है वो ज़्यादा एक्साइटिंग है क्योंकि कुछ नया है, पहली बार ये हो रहा है कि यू नो फैशन एंड ग्लैमर को लेके इतनी अहमियत दी जा रही है, इतनी इम्पोर्टेंस एंड यू नो अप्रिशिएट किया जा रहा है। एंड आई थिंक इट वॉज हाई टाइम कि टेलीविज़न की जो लुक्स होती है उसको भी इतना अहमियत दी जाए क्योंकि हमारे जो डिज़ाइनर्स हैं बहुत मेहनत करते हैं, हमें काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है अच्छा दिखने के लिए। और इसके बाद आई थिंक लोग और ज़्यादा एफर्ट्स करेंगे और हमारे प्रोड्यूसर्स भी बजट बढ़ाएंगे। थैंक यू। हेलो मैम, बोलो भाई आजा। स्टाइल को हम लोगों यानी डिफाइन करने की जरूरत है, स्टाइल तो स्टाइल ही होता है। अब ये सलमान खान का स्टाइल है सबके पास नहीं हो सकता, लेकिन स्टाइल स्टाइल है और कलर्स का जो ये स्टाइल होने वाला आई थिंक विल बी वंडरफुल। हमें भी मिल गया था पता नहीं क्या कोई स्टाइल वाइल का अवार्ड बिग बॉस के टाइम पे, तो आई थिंक ये तो पूरे फिल्म इंडस्ट्री को यानी हमारी टीवी इंडस्ट्री को मिल रहा है। एंड एकता कपूर इन्वॉल्व है तो स्टाइल ऑटोमेटिकली आ ही जाएगा। मुझे अवार्ड शो मैं सुना गौतम भी कर रहा है इसमें परफॉर्म, तो उसको देखने आया हूँ और बाकी सब क्या क्या होने वाला ये तो सरप्राइज़ है। लेकिन ये कलर्स पे कुछ आ रहा है तो ऑब्वियसली फैंटास्टिक ही होगा। हमें तो कलर्स ने बहुत दिया है एंड जब वो बुलाते हैं तो हम लोग हमेशा आते हैं, तो लेट्स इन्जॉय दिस एंड आई होप सारे व्यूअर्स को भी बहुत मज़ा आएगा। चलता रहता है, अभी कुछ ना कुछ चल रही है बातें, अब देखो जो कुछ हो गया तो बताते हैं, यानी आई डोंट नो अगर होगा या नहीं होगा, लेकिन शायद कुछ नाचना गाना पड़ जाए। तू टीजे है मेरी, हाँ? He has no, I was going, anyway, going to say that attitude is very important. He's got the right attitude. He can look good in anything, chahe ganji, t-shirts, shirts, ties. Or no clothes. Best in no clothes. ये चाहे कुछ भी पहन ले, लेकिन जो smile है ना इसके फेस पर, ट्रस्ट मी, मतलब इतनी स्टाइलिश, इतनी फैशनेबल, और ये जो एक स्माइल जब कर लेती है ना, तो माय गॉड ऐसा लगता है कि जन्नत से सारे के सारे तारे नीचे आ गए लिटरली। आप लोग अपनी तारीफ करेंगे, बताइए आप लोगों का इंडस्ट्री में स्टाइल आइकॉन कौन? आई थिंक आजकल इतना मतलब प्रेशर हो गया है कि हमें स्टाइलिश होना है, हमें अच्छे कपड़े पहनने हैं, लोगों के लिए अच्छा लगना है। देखा जाए तो बहुत सारे लोग No, no, but there are a lot of in the industry. But besides you know, us. I think what happens a lot of times, people are dressed by other people. Yeah. And KV dresses himself. He puts jacket stylist ko bolta hai, main ye pehnunga, these boots, these shoes. Agar actor nahi hota, to main ek fashion designer hota. Isse pehle aapne kaha designer ho jata. Ha? Par aapne kaha ye hota. Nahi, bilkul nahi yaar. Cricket ka C nahi aata mujhe. Are, bilkul nahi. C tak aata hai mujhe, bas R tak hi aata hai. Thank you. Do you want to finish this? Do you want to go in? It's very hot. Acha, you're still there. You've done? I'm done. Okay, thank you. Ladies. My style statement is to carry yourself in such a way के सामने वाला देख के बोले wow। वैसे देखिए स्टाइल अवार्ड्स है तो मैं देखना चाहूँगा कि किसका स्टाइल सबसे अच्छा है। पूरे आई थिंक सभी लोग स्टाइलिश बन के आएंगे, सो लेट्स सी कि कौन सबसे ज़्यादा अच्छा दिखता है। मेरे लिए
देयर आर लॉट्स ऑफ पीपल, लेकिन मैं धर्म जी को सबसे ज़्यादा स्टाइलिस्ट पर्सन मानता हूँ उनको अच्छे से। बहुत देर लगी है पता है, आई मीन नहीं बहुत, आई एम स्टाइलिश राइट, दिस इज़ द टेलीविजन स्टाइल अवार्ड्स, इट वॉज वेरी ईजी गेटिंग रेडी, इट्स मेरे बाय हाथ का खेल है, नो नो आई थिंक आई टुक अबाउट एन आर एंड अ हाफ, या आई डिड माई ओन मेकअप, आई डिड माई ओन हेयर, ओ बाय द वे एनीबडी वॉन्ट्स टू जूम इन, आई मेड अ प्लैट विच हैज़ नो रबर बैंड, इट्स अ मैजिक प्लैट। I think it's my attitude, my confidence. I'm very real and I try to keep things very simple. So I think that's probably the most stylish thing. Industry mein, I think television mein, I think it's Moni. She's somewhere here. She's really stylish. Films, I think, is Kangana. I love Kangana. Oh, okay. Of course, it's a style. Do you like it? हाँ जी, दूसरी तरफ नहीं, एक ही तरफ है, कुछ नहीं, just one. Can I join my partner? That's my favorite profile. Come na. The new couple in town. Yeah, Rakesh is not here. वो हैदराबाद में shoot कर रहा है. So Surbhi and Asha have been very very excuse kind. Excuse me. Oh, Ritvik also. Oh my God. आज कबाब में हज़्ज़ी. Hi. It's my lucky day. Yes, it's your lucky day. इसका एक ऐसा secret जिसमें आप लोगों को नहीं बता सकता. आज का एक ऐसा secret है जो मैं किसी को नहीं बता सकता. Ritvik मैं तेरा secret बता दूँगी. Okay, done. Done. Ritvik दो दो खतरनाक हसीना है आपके. यार मैं दोनों की तारीफ में सिर्फ इतना कहूँगा कि ये फिलहाल जो झंडे गाड़ रहे हैं ना खतरों के खिलाड़ी पे दोनों, आई थिंक आई एम सो प्राउड ऑफ बोथ ऑफ देम, इज बिकॉज जब ये दोनों गई थी तो दोनों से मैंने एक्सपेक्ट किया था कि चलो ठीक है जाएंगी दो तीन एपिसोड में उठ के वापस आ जाएंगी एक नई एक जैसे मुझसे पूछ रहे हो, ये तो तब से कैरी करते आ रहा हूँ मैं। स्टाइल मेरा ख्याल से एक एक्सटेंशन है किसी भी इंडिविजुअल की पर्सनालिटी को एक्सटेंड करते हुए। हर इंसान चाहे वो टक्सीडो में अपने आप को सोचता है कि वो बहुत जेंटलमैनली बन रहा है, या कोई बेसिकली अगर लुंगी और कुर्ता भी पहनता है, कुर्ता पजामा भी पहनता है, ज़्यादा इंडियन ड्रेस पहनता है। मेरी अपनी व्यक्तिगत जो चॉइस होती है वो जो लिबास में मैं आया हूँ, एक शर्ट, एक लेयर जैकेट, जीन्स, थोड़ा सेमी फॉर्मल बट कैजुअल लुक होता है, बट दैट गोज़। ये जो हेयर स्टाइल जब मैं 90s में आया था, मैंने कभी सोचा नहीं था एक आइकॉनिक हेयर स्टाइल या जो कुछ भी लोग कहते हैं ऐसा होगा, बट दैट्स द वे इट इज़। ये मेरी लुक रही है, दिस द वे मैं कंफर्टेबल अपने आप को महसूस करता हूँ, ये लुक मेरी फिल्मों में आती रही है, लोग इसी तरीके से मुझे पहचानते हैं। मेरा ख्याल से कोई भी इंसान अगर अपने पर्सनालिटी को अपने लुक के साथ एक्सटेंड करता है और उसमें अपने आप को कंफर्टेबल महसूस करता है, दैट्स इज एक्सटेंशन, दैट इज़ इज स्टाइल। यू हैव टू बी कंफर्टेबल इन व्हाट यू वेयर। आज मेरा मूड ये है, कल अगर मेरा मूड होता है कि मैं एक 3-piece सूट पहन करके आऊँ, दैट इज़ अ रिफ्लेक्शन के उस मोमेंट पे मैं वो कपड़े पहन करके अपने आप को दिखाना चाहता हूँ। सो इट डिपेंड्स ऑन द मूड एंड द मोमेंट। मैं तो आजकल सारे एक्टरों को स्टाइलिश देखता हूँ, क्योंकि जो चैनल्स हैं, जो कुछ मैंने सुना और मैंने देखा हुआ है, हर चैनल जो है वो बहुत पर्टिकुलर है कि उसका कैरेक्टर किस तरीके से दिखता है, उसके कपड़े और उसके लिबास का रंग क्या है, किस तरीके से साड़ी पहनाई जाती है, किस तरीके से कपड़े पहने जाते हैं। सो आई थिंक ऑल ऑफ देम एक्सेलेंट।
But television, honestly, Shah Rukh is the epitome of style. Definitely बहुत यूनिक है और क्योंकि पहला वाला है इट इज़ गोइंग टू क्रिएट एक स्टैंडर्ड क्रिएट करेगा एंड मेरा ख्याल से इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट अवार्ड क्योंकि स्टाइल जो होता है वो हमेशा हर सीरियल हर हर प्रोग्राम का जो जो कुछ भी कंटेंट टेलीविजन में आ रहा है कंटेंट डेफिनेटली इज़ इम्पॉर्टेंट लेकिन एक लुक जो होती है कैरेक्टर की एक प्रोग्राम की वगैरह वो भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है क्योंकि आज जो भी हमारी ऑडियंस है हमारी जनता है वो एक लुक को भी देखना चाहती है वो एक नज़रिए से देखता है कि हमारे कैरेक्टर्स किस तरीके से ड्रेसअप करते हैं क्या रंग देखते हैं किस चीज़ों को देखते हैं यू नो हाउ यू आर प्रेजेंटिंग दोज कैरेक्टर्स एंड द लुक तो पैकेजिंग इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट द लुक जो होता है एक सीरियल का या कोई भी प्रोग्राम का दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पहले एक ज़माना होता था कि आप कुछ भी पहन करके आप आते थे और आप शूट करते थे और सोचते थे दैट ओनली कंटेंट बट टुडे लुक ऑल्सो मैटर्स एज मच एज कंटेंट तो ये जो स्टाइल अवार्ड है आई थिंक दिस इज़ गोइंग टू सेट अ स्टैंडर्ड कि कौन सा सीरियल या कौन सा कैरेक्टर या कौन से प्रोग्राम जो हैं दैट आर मेंटेनिंग अ सर्टेन स्टाइल एंड ऑल्सो जितने लोग जो कोशिश कर रहे हैं टेलीविजन के माध्यम में आने के लिए दे विल पुल अप देयर सॉक्स सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रोग्राम गॉड ब्लेस यू ऑल मुझे बताओ कितने लोगों को तुमने ऐसे बोला पहले तो बताओ ज़्यादा जल्दी आ गए हम लोग समय की कदर करते हैं हम समय की कदर करने वाले लोग नेहा बहुत अच्छी लग रही स्नेहा बहुत अच्छी लग रही कोई ध्यान में नहीं रखा जो हमारे पास सबसे अच्छा था वो पहन लिया पहन लिया हमने जो प्रेस था और जो हमको लगा कि अच्छा भी है और दिखने में महंगा भी लग रहा है तो वो हम लोगों ने पहन लिया और बाकी यहाँ से नकल कर लेंगे अभी देख लेंगे बाकी क्या पहन के आए हैं तो उसके बाद चीज़ें अच्छा एक तो कैमरा इधर है बोलने वाला इधर है ये बड़ी प्रॉब्लम है मेरा दिल जो दिल है हिंदुस्तानी सबसे स्टाइलिश मेरी आंखें बहुत साफ हैं मैं बुरी नज़र से किसी को नहीं देखता बस यहीं से पता चल गया कि क्या देखता मेरी शादी की रिंग ओहो मतलब ये बताना क्या चाहता तुमने शादी हो गई है रिंग दिल हिंदुस्तानी है आंखें साफ हैं उसकी शादी हो चुकी है तो ये कॉम्बिनेशन अच्छा है शादीशुदा हमारी दोस्त है तो इसलिए हमारी आंखें साफ हैं अदरवाइज नहीं होती अदरवाइज भी साफ ही थी आंखें ढाई नंबर का चश्मा लगा हुआ है तो साफ ही है थैंक यू थैंक यू थैंक यू अरे अभी अभी फोटो खिंचवाई शादी कितनी सारी है एक्सपेक्टेशन आई मीन ये पहली बार हो रहा है मैं नॉमिनेट हूँ सो इट फील्स ग्रेट अगर अवार्ड मिल गया देन इट विल फील वेरी वेरी गुड बट फर्स्ट ऑफ ऑल ग्रेट इनिशिएटिव कि ऐसी पहली बार हो रहा है टेलीविजन स्टाइल अवार्ड्स आई थिंक इट्स अ ग्रेट कॉन्सेप्ट एंड टू बी नॉमिनेटेड एज वन ऑफ द बेस्ट स्टाइलिश विलन नेगेटिव इट्स ग्रेट स्टाइल मेरे लिए ऑनेस्टली कंफर्ट है मैं कभी ऐसा फॉलो नहीं करता हूँ जैसे कि कुछ ट्रेंड बन जाते हैं कि ब्लैक ट्रेंड में है या ऑरेंज कलर या फिर कोई पर्टिकुलर स्टाइल पैंट्स की हो गई या शर्ट की हो गई काफ़ी लोग वो ट्रेंड फॉलो करते हैं वैसे कपड़े पहनते हैं और व्हेन दे डोंट फील कंफर्टेबल दे डोंट लुक गुड सो फॉर मी व्हाटएवर इज़ कंफर्टेबल आई गो अहेड एंड वेयर इट एंड दैट्स स्टाइल फॉर मी इज़ कंफर्ट व्हाट्स द
स्टाइलिश चीज आपको अपने आप में खुद? मेरी आंखें। थैंक यू सो मच। यू वेलकम, यू वेलकम। Expectations, well, it's a style. कहाँ बताइए? Well, my expectations would be that it's stylish. you'll obviously have a lot of people out here, जो लोग जिनको जिस तरह वो लोग अपने आप को प्रेजेंट करते हैं उसी वजह से वो यहाँ आए हैं और उनको देखने के लिए बहुत लोग उत्सुक होंगे. So I'm sure that this program will present them and all of us in that light, and it's going to be a very stylish and opulent event. हाँ जी, कौन? आ गया सर. हाँ एक मिनट. हाँ जी. नहीं, ऐसे कुछ बात नहीं, मैं शूटिंग से आया हूँ. सो आई कम फॉर फिल्मिस्तान. मैं अभी शूटिंग से आया हूँ, फिल्मिस्तान से आया. सॉरी, सवाल वहाँ से. ऐसे कुछ है नहीं, मैं अभी फिल्मिस्तान से आया हूँ शूटिंग से. तो आई जस्ट कम नाउ. तो ऐसे हो जाते हैं, हम दोनों एक्टर्स हैं तो काम करते हैं, तो अलग अलग स्केड्यूल्स हो जाते हैं. बट मैं यहाँ पर हूँ ना उसको सपोर्ट करने के लिए, वो नॉमिनेटेड है तो मैं आया हूँ उसको सपोर्ट करने के लिए. अभी इसी वक्त मुझे लगता है हर आदमी के लिए एक सूट इज अ वेरी स्टाइलिश थिंग. आई थिंक मेन लुक द बेस्ट व्हेन दे वेयर सूट्स. तो आई थिंक दैट्स माय स्टाइल स्टेटमेंट. मैं हमेशा सूट्स में होता हूँ, जब इवेंट्स पे जाता हूँ या आउट फॉर फंक्शंस. हाँ जी. नहीं देखो, मैं एक एक्टर हूँ, मैं बहुत खुश हूँ कि आई एक हिट फिल्म हो चुकी है साउथ में. ओवर 200 कोर्स कर चुकी है. अभी मैं एयर मुग दोस्त के साथ एक फिल्म करूँगा साउथ में, तो वहाँ पे बातें चल रही है. तो एक्साइटिंग टाइम्स. बट मैं दोनों एज एन एक्टर बॉलीवुड और साउथ फिल्म सेम फॉर मी. आई वांट बी अ वर्किंग एक्टर. इंग्लिश मूवीज. टू बी ऑनेस्ट, आई थिंक स्टाइल्स अबाउट पर्सनैलिटी. उसकी पर्सनैलिटी बहुत अच्छी है एंड शी कैरीज हरसेल्फ विद एलिगेंस एंड डिग्निटी. तो आई थिंक यू नो हर एटीट्यूड इज हर बिगेस्ट स्टाइल कोटेंट. थैंक यू. थैंक यू. Nothing, is just an Arjun Saluja dress which I picked up a while ago, and yeah, that's it. That's about it. Nothing. अच्छा, अगर कहा जाए कि आपको अपने आप में सबसे स्टाइलिश चीज क्या लगती है तो कौन सी होगी? My attitude. Thank you so much. Thank you. Thank you. सिस्टम स्टार्ट हो गया यार. एक मिनट कल्पेश, हम चाहते हैं हम चले चले. ओके, सो प्रिस्टिन, सबसे ज्यादा स्टाइलिश चीज अपने आप में क्या लगती है? मुझ में सबसे ज्यादा स्टाइलिश चीज आई थिंक मेरा एटीट्यूड है. आई एम वेरी पॉजिटिव टुवर्ड्स एनीथिंग. आप मुझे कुछ भी दे दो मैं उसे स्टाइलिश बना दूं. आई लाइक लुकिंग एट थिंग्स एंड मेकिंग देम प्रीटी. सो दैट्स माय स्टाइल मंत्र. व्हाट आर यू वेयरिंग?
I'm wearing an outfit by Swa Couture and jewelry by Just Jewelry. It's styled by my best friend Kavya. She's a superb stylist and yeah, she's made me look pretty when I'm sick. मेरे लिए स्टाइल की डेफिनेशन वो है जो आप ओन कर सकते हैं, जो आप खुद है, क्योंकि फैशन आप खरीद सकते हैं, फैशन चेंज हो सकता है, फैशन आउट ऑफ फैशन हो सकता है, लेकिन आपका स्टाइल अपना है, सो मेंटेन योर ओन स्टाइल. शायद वाह अक्सर से यही एक्सपेक्टेड है शायद. पहले तो मुझे बहुत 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 अच्छा लग रहा है कि मैं नॉमिनेटेड हूँ फॉर द मोस्ट स्टाइलिश ऑफ स्क्रीन, मतलब क्रिस्टल इज़ नॉमिनेटेड, तो फिंगर्स क्रॉस्ड, वेरी एक्साइटेड. आई थिंक स्टाइल इज समथिंग दैट आई लव, सो वुड लव टू विन दिस अवार्ड. तो दूसरा भी ये आउटफिट किसने डिजाइन किया? बिल्कुल. और फॉलो भी कर रहा था. That's just going to be one stylish event here. Siddharth, agar kaha jaye aap mein sabse stylish cheez kya batayenge? Good side hai camera. Ha to sabse stylish cheez aapko apne aap mein kya lagti hai batao. Pata nahi yaar mujhme, main to sochta hu sab kuch stylish hai. Aap bataiye aapko kya stylish lagta hai? Aapko mujhe to sab kuch hi stylish lagta hai. Siddharth agar baat ki jaye to koi na koi आइकॉन होता है स्टाइल आइकॉन. आपका स्टाइल आइकॉन यार कोई नहीं है यार, मेरा मिरर है मेरा स्टाइल आइकॉन. डू यू वांट मी टू देन प्लीज प्ले हार्डर. नो इट शुड बी व्हेन दे आर ऑन अ राइट प्लेटफॉर्म यू वुड नो ऑफ इट. जी नहीं है अंधेरी में. आप आ रहे हो घर पे? मैं आपको लेके चलता हूँ. मैं इसी तरफ है. यस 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 यस. हाँ बिल्कुल होना चाहिए अबॉलिश, क्योंकि रोड टैक्सेस तो हम ऐसे ही भर रहे हैं, इनकम टैक्स भी भर रहे हैं, तो अब ये टोल का क्या है? सचिन ने सीएम को लेटर भी लिखा है. जी सीएम को एक एप्लीकेशन दी है कि दिस शुड बी अबॉलिश. यस फॉर द कॉमन मैन. राइट. तो ये कितना आप इसको सही मानते हैं? बिल्कुल बिल्कुल सही मानता हूं मैं. थोड़ा सा एलाबोरेट लाइक व्हाट इट कुड बी कन्वीनिएंट. सचिन तेंदुलकर ने जो लेटर सीएम को लिखा है उससे मैं बिल्कुल सही मानता हूं. थैंक यू सो मच. कोई सवाल नहीं है? ठीक है मैं चलूँ. ठीक है नॉमिनेशन मिला लेकिन जब क्या बना ना बोलो शूट. आजू में फ्यूचर मिसेस पटेल है और बाजू में वो है जिनकी वजह से ये फ्यूचर मिसेस पटेल बन रही है, संग्राम अली. ओके ये ऑफिशियल सारी रूमर्स को सारी मतलब जो विवाद सारे उनको आज आपने खारिज कर दिया इसके साथ. 3600 कैमरे लगाए हैं इसे सामने बोला तो ऑफिशियली हो गया ना ये. तुम बताएंगे इनकी खासियत के बारे में? मैं खुद दिन ब दिन खासियत डिस्कवर करे जा रहा हूँ. बहुत जल्दी हुआ है जो कुछ हुआ है लेकिन आई एम ग्लैड इट हैपेंड. एक्साइटमेंट ही है, नर्वसनेस बिल्कुल नहीं है. बट करण बहुत डर रहे थे, बताया
डर रहे थे ना, अब जाने वाला फेज ही खत्म हो गया। खुशी नहीं देख रहे चेहरे पे, स्माइल दे रहे, ओए होए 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 स्माइल, हंसी तो देखो। हमसे ज्यादा नर्वस तो अली है बेसिकली। अगला नर्वस अली लग रहा है, देख लो। अंकिता, करण के बारे में कुछ बताइए, आपने इनको क्यों चुना और इन्होंने आपको क्यों चुना? वेल, हमारी डील है कि हम एक दूसरे को हर दिन डिस्कवर करेंगे। एग्जैक्टली, दैट्स आवर डील। तो फिर भी पहली बार जब आपने इनको चुना, क्या खासियत लगी? मतलब टेलीविजन के इतने पॉपुलर एक्टर और बड़े गर्म मिजाज भी हैं क्या? नहीं, नॉट एट ऑल। ही इज एग्जैक्टली लाइक मी, ही इज अ रॉक्स कॉपी ऑफ व्हाट आई एम। The way he thinks, the way he is, everything is exactly like me. अच्छा, करण अंकिता, आप लोग दोनों से लिख सकते हो, आपको इनमें क्या सबसे ज्यादा स्टाइलिश चीज लगती है और आपको उनमें क्या स्टाइलिश चीज? आई थिंक शी कॉम्प्लीमेंट्स मी, इससे बेटर क्या कह सकते हैं? आज क्या है? टुडे इज व्हाट, सैटरडे? नो, टुडे इज व्हाट डे? फ्राइडे, सैटरडे 13th, 9th, 9 दिन पहले शुरुआत हुई। नो, जैन, यू फॉरगॉट जैन। जैन क्या? 6 दिन लड़की। सॉ यू इन जैन, बट या 6 दिन लड़की। आई वांटेड अ नवंबर डिसंबर वेडिंग, आई नेवर थॉट आई हैव अ summer wedding, yeah. We'll be having a summer wedding. Yeah, summer wedding ka natija dekh. Yeah. Destination wedding hogi, karan kis tarah se bata na chahiye? Ha, taki wahan pahunch jaye. Nahi, nahi. No, definitely. No, we're getting married here in Bombay only. And we'll keep you posted with the details. Video will be allowed, I'm not invited. Sir, card bhijwa denge, card. Meri majal ki aapko na allow karun. Sir, card. Acha, karan, ek cheez, hum pehli baar dekh rahe hain ki aap itne khul ke हर किसी की जिंदगी में एक टाइम आता है जब एक ठहराव की जरूरत होती है, यू वांट टू सेटल डाउन। आई थिंक दैट टाइम केम फॉर मी एंड आई मेड द डिसीजन। We'll do a proper one-on-one with you in about half an hour. Actually, I'm sweating the hell out of it. Innovate. Okay, Karan, thank you. Thank you very much. सबसे पहले तो मैं आप सबको कहूँगी हैट्स ऑफ टू ऑल ऑफ यू ऑल। यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी है, आप लोगों को यहीं पे रहना है और सबके इंटरव्यू लेना है, सो हैट्स ऑफ टू ऑल ऑफ यू ऑल। थैंक यू सो मच। अच्छा जी, आपसे जानना चाहेंगे सबसे पहले कि इस वक्त या ओवरऑल आपको अपने सबसे स्टाइलिश चीज़ क्या लगती है? मेरे में मुझे जो सबसे स्टाइलिश चीज़ लगती है वो ये है, मेरा कॉन्फिडेंस। बिकॉज मैं बिलीव करती हूँ कि अगर मैंने एक अच्छा ड्रेस पहना, अगर बुरा ड्रेस पहना, अगर मैं उसे कॉन्फिडेंटली कैरी ऑफ करूँगी, सो इट विल लुक वेरी ब्यूटीफुल। आई थिंक मैरिनेटिंग फिल्म्स ने अभी तक जो भी कुछ किया है हमेशा वो बहुत ही यूनिक रहा है, सो आई एम श्योर ये जो अवार्ड फंक्शन है ये भी दूसरे अवार्ड फंक्शन से यूनिक है, सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू सी व्हाट द अवार्ड फंक्शन हैज़ टू ऑफर। मेरा स्टाइल आइकन सलमान खान। नहीं, टीवी में मेरा जवाब वही होगा, सलमान खान। आई कैन सी एनीबडी बियॉन्ड हिम। Okay. Okay, done. Long time. I think nobody wanted it, sorry. Yes, okay. Just please. All right, fine, sorry. I think my outfit बहुत बात कर रहा है, I don't have to say anything about the outfit and if you see the back, not very revealing, just how I wanted, but yes, simple and I like the fish cut of it, it's giving me my figure a very fishy look. Yeah, and that's yes, best stylish female off screen and stylish beti on screen for Jamai Raja, and both of them has stylish in it, so I'm happy about this only. I don't know about the award, but being nominated in the stylish category is good in itself.
यू नो विद दिस काइंड ऑफ एन अवार्ड आज तक हमारी टेलीविजन इंडस्ट्री के बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस ये ना उठते हैं दैट टेलीविजन एक्टर्स डू नॉट नो हाउ टू ड्रेस अप. I don't belong to that thought, and I think with this kind of awards, we are definitely moving towards a better future, and most of the people will break the inhibitions that we do dress up well. Everyone envy about your waistline. How do you keep your waist so thin? I'm not thin anymore. I think I've gained weight, but even if this outfit is giving me a very thin look, yes. Class figure, so I'm happy about this, but yes, I eat in the right amount. I do not eat junk, and everything, you know, all the boring lines, drink a lot of water and keep your skin healthy and all the boring things that I could tell, like all of the other actresses. Sorry, what? My waist is, upper waist is 23, 24, and... I definitely think because हमारे production toll के पैसे नहीं देते and I hate it paying that 70 bucks every day. It kills me every day. So I want the toll ban right away. और हम क्यों दे? I think it's been more than years and it should be lifted now. You know, it should be abolished right away. Very very smart answer. सचिन तेंदुलकर ने भी प्रपोजल दिया है सीएम को कि ये अबॉलिश किया जाए क्योंकि लोगों को कतारों में खड़ा रहना पड़ता है जिसकी वजह से इमरजेंसी होती है एम्बुलेंस की वो भी नहीं हो पाती है. Yes, I've seen a lot of times when I'm traveling every day, there are a lot of ambulances, all the sirens, they go and they don't get the way, they don't get through, you know, all the toll naka pe log khade rehte hain, what dumb heads and dumb minds do they have, they do not let the ambulances pass, so I think it's a great hindrance in the way of hospitals and all that, that certainly needs to be amended. Thank you so much for presenting and keep your wrist then on. Thank you. अभी कर रहा हूँ यार, टाइमिंग मिल रहा है भाई यार, सो स्मॉल लाइक What's up? How are you? Hi, hi everybody. So, you're asking me? Yeah. No dimples. I think all of them are going to do a great job dressing up today. So मैं सभी को अंदर जाके देखूंगा कि कौन क्या पहन के आया है. And I'm sure everyone's going to look really fine and gorgeous. I'm here to look at the ladies though. Is it okay? मैं पकड़ के बैठ जाऊं ऐसे. हिंदी समझ नहीं आती मुझे. जी. ओके. So good to see you. सबसे पहले तो आप दोनों से जानना चाहेंगे कि आप दोनों को अपने आप में सबसे स्टाइलिश चीज क्या लगती है? Please. I think my at आगे मुझे आप हाँ जी आगे हम दोनों फ्रेम में. सो मुझे खुद में सबसे ज़्यादा स्टाइलिश मेरी एटीट्यूड लगती है. आई थिंक अगर एक अच्छा एटीट्यूड हो, चाहे भले ही आप कोई भी कपड़े क्यों ना पहनो, यू विल एंड अप लुकिंग स्टाइलिश. स्टाइल मेरे लिए इट्स नॉट कॉपिंग फैशन ब्लाइंडली, इट्स अबाउट एज आई सेड एन एटीट्यूड, द वे यू कैरी योर क्लोथ्स. एंड आई थिंक आई एम स्मार्ट, इंटेलिजेंट, एलिगेंट, शीक, बींग मॉडेस्ट, बट दैट्स व्हाट आई फील अबाउट माई सेल्फ.
Definitely I would buy this point. Attitude and personality is something that sets you apart. So yeah. Whatever clothes you wear, you can set yourself apart just by your personality. That's it. Style icon? I really don't look up to anybody, but I love styling myself. So. मुझे पूछा जाए तो मतलब आइकॉन तो मैं नहीं बोलूँगी, बट देर आर फ्यू पीपल आर रियली एडमायर. ऑफ कोर्स रेखा जी, आई थिंक शी इज़ अ डीवा. आई मीन यर्स, आई थिंक आई रियली लुक अप टू हर. एंड इन द करंट सिनेरियो आई लव दीपिका. आई थिंक शी इज़ गॉट एन अमेजिंग एटीट्यूड. वो कुछ भी पहनती है, आई थिंक शी लुक्स स्टनिंग. क्या दो एक्ट्रेसेस अच्छी फ्रेंड्स हो सकती हैं और एक साथ आ सकती हैं रेड कार्पेट पे और एक दूसरे की तारीफ कर सकती हैं? हाँ, रूबी, यू आर लुकिंग सो प्रिटी एंड क्यूट. देखा आप लोगों ने मैंने कैसे तारीफ की? नो जोक्स अपार्ट, बट यस, ऑफ कोर्स वी कैन, ऑफ कोर्स. अरे मतलब ऐसा नहीं होता कॉम्पिटिटिव में जनान कुछ इस तरह की बातें? मेरे लिए कॉम्पिटिशन इज ऑलवेज विद माई ओन सेल्फ. आई नीड टू लुक बेटर वॉट आई वॉज लुकिंग इन द प्रीवियस अवार्ड शो और इवेंट और एनी ऑफ द वेज दैट आई कैरी. तो मेरे लिए कम्पेटिटिवनेस, आई डोंट थिंक सो इट. मेरे लिए भी वही है. आई थिंक इट्स कम्पीटिंग विद माई सेल्फ, बट ऑफकोर्स यू नो आई गेट इंस्पायर्ड. एंड एक हेल्दी कॉम्पिटिशन तो होता ही है. यू नो इट्स ऑलवेज, अगर कोई अच्छा कर रहा है, इट्स इंस्पायरिंग यू, यू नो, टू डू बेटर इन लाइफ. सो आई रियली लुक एट इट इन अ वेरी हेल्दी वे. वो एक्चुअली एक गाड़ी में छूट गया. यस, दीज आर माई ईयर कप्स. तो एक में पहनना मुझे ज़्यादा अच्छा लगा. एक में छटका के दिखाइए. थैंक यू गाइस, थैंक यू सो मच. मैं खुद बाल, माय हेयर नेचुरली स्टाइलिश. स्टाइलिश अवार्ड से तो अंदर सबसे ज्यादा क्या देखेंगे आप? एक्साइटेड किसका स्टाइल देखेंगे सबसे ज्यादा? मैं देखने आया हूं कि पूजा गौर जीतती है फॉर द बेस्ट एंकर और नॉट. आई एम होपिंग शी विंस. मैं भी सेम, ऑफ कोर्स आई एम नॉमिनेटेड, सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड दैट मैं जीतूं. आई एम एक्सट्रीमली हैप्पी. हमारे जो वैनिटी के सीक्रेट्स होते हैं वो सिर्फ बॉयज़ के बीच में हैं, और यह है मोहब्बतें की एक पूरी बॉयज़ टीम है जिसमें अली, करण, संग्राम और मैं हैं. और आज हमारा एक प्लेयर रिटायर्ड हर्ट हो गया है, शहीद हो गया है, बट हम बहुत खुश हैं. लेकिन मैं सबसे ज़्यादा शॉक्ड हूँ कि करण पटेल की शादी हो रही है, लेकिन मैं बहुत खुश हूँ. और कैसी बात होती है कि जो उनके रियल लाइफ फादर इन लॉ है वो उनके रियल लाइफ फादर इन लॉ है, और हम लोग इतनी मस्ती करते हैं सेट पर. एंड आई थिंक जो पूरी YHM की पूरी टीम है, दे आर रियली रियली हैप्पी कि करण पटेल की शादी हो रही है. मैं काफ़ी शॉक्ड हूँ. मेरे दो तीन करण दोस्त हैं जिनका मैंने टिक मार्क किया कि जब उनकी शादी होगी मैं जाऊँगा. मैं कब शहीद दूंगा भाई? ऐसा मत करो यार, ये नाइंसाफी मत करो यहाँ पे. अभी सर बड़ा अच्छा सवाल है सर, हमें भी नहीं पता चला कब से. मैं आपको बता सकता हूँ सर, इतना मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे सकता हूँ, सात दिन में ब्रेकअप का मुझे पता नहीं, सात दिन में भाई साहब प्यार में और शादी के लिए तैयार हो गए. नहीं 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 सर, शूटिंग करते रहते हैं पूरा टाइम, लेकिन प्यार जब हुआ और शादी इतनी जल्दी हुआ, आई एम वेरी वेरी हैप्पी फॉर हिम. अभी हो जाएगी, माने कि इट्स ऑन मई सेकेंड. आपको पता नहीं, प्रेस को पता है आई थिंक. ऑफकोर्स करण पटेल की शादी हो रही है, बैचलर पार्टी नहीं होगी? सबसे रंगीन बैचलर पार्टी होगी मुंबई. देखिए भाई, आप किस किस दौर पे आना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, एंड व्हेन प्रिटी गर्ल्स फ्रॉम द मीडिया कम, देन यू इट्स अ बैचलर पार्टी, यू आर मोर देन वेलकम. आई विल इनवाइट यू. यस, व्हाट अबाउट साउथर्न इंडिया? व्हाट अबाउट साउथर्न इंडिया? या
I can't talk about that right now, but let's keep our fingers crossed. लेकिन काफी लोगों का सराहना और मतलब मिले आपको इस शो से. Yes. Of course. Thank you. Hello, how are you? Good to see you. Thank you. काफी स्टाइलिश माना जाता है आपको टीवी इंडस्ट्री में. आज इसका एक इनॉग्रेशन कर दिया गया है कि एक अवार्ड्स होंगे. I think टेलीविजन कहीं से भी कम नहीं है एंड इट्स अ वेरी स्टाइलिश इंडस्ट्री. और जितने भी यहाँ पे लोग हैं जो काम करते हैं राइट फ्रॉम एक्टर्स टू डायरेक्टर्स टू ऑल द डिपार्टमेंट्स दे वर्क वेरी स्टाइलिश एंड सबका अपना अपना एक स्टाइल है काम करने का अपने आप को कैरी करने का एंड आई फील इट्स अ गुड इनिशिएटिव कि हम लोग उसको रिकग्नाइज करने वाले हैं. मेरा स्टाइल आइकॉन तो नहीं कहूँगा बट आई रियली लाइक वन पर्सन फ्रॉम आर इंडस्ट्री दैट इज़ ऋतिक रोशन. बिकॉज जैसे वो अपने आप को स्टाइल करते हैं जैसे ही द वे ही कैरीज हिमसेल्फ उनको आप कुछ भी पहना दो ही नोज हाउ टू कैरी हिमसेल्फ वेदर इट्स फॉर्मल्स कैजुअल्स और यू नो वाइल डांसिंग सो आई रियली लाइक हिज स्टाइल. आई थिंक मुझे अपने आप में सबसे स्टाइलिश चीज़ लगती है कि मेरा बात करने का तरीका एंड आई थिंक दैट्स अ वेरी गुड थिंग दैट आई हैव एंड आई एम गिफ्टेड विद दैट and I think I can do wonders with that. उसके लिए आपको देखना पड़ेगा नच बलिए. जब नच बलिए शुरू होगा उसके लिए मैं अभी कुछ नहीं कह सकता. दुआ करता हूँ ऐसी आपके मुँह में घी शक्कर अगर मैं जीता तो. रिजल्ट अभी तक अनाउंस नहीं हुए हैं. नहीं हम लोग वापस केप टाउन तो नहीं जाएंगे बट जो फाइनल एपिसोड है वो यहाँ पर मुंबई में शूट होगा. आई थिंक लड़कियाँ इस बार काफ़ी स्ट्रांग हैं. आई हैव नो आइडिया कौन जीतने वाली है. दे ऑल परफॉर्म रियली गुड. हाँ तो फिर मैं कब आई थिंक कुछ कुछ टोल नाकाज हैं जिनको करना चाहिए अबॉलिश और मैं सब टोल नाका बंद करने से तो सहमत नहीं हूँ बिकॉज दैट इज़ अ वे ऑफ आर गवर्नमेंट्स रेवेन्यू और जो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर पे जो खर्चा हुआ है वो पैसा हम ही लोग उनको देंगे. बट येस देर आर सर्टेन प्लेसेज जहाँ पर उनको अबॉलिश करना चाहिए. बिल्कुल सहमत हूँ उस बात से. बिल्कुल सहमत हूँ बिकॉज सचिन तेंदुलकर विल नॉट डू एनीथिंग जो चीज़ अनरीजनेबल है. इफ़ ही इज़ डन समथिंग देर इज़ अ पर्टिकुलर रीज़न फॉर इट एंड आई थिंक मोस्ट ऑफ अस अग्री विद दैट. थैंक यू. शी वोंट बी कमिंग शी शूटिंग. Yeah. Let's ignore the questions from this side. Oh, there are more people. Mera attitude. यार मैं कंपटीशन में हूँ ही नहीं. हाँ इन लोगों ने नॉमिनेट कर दिया है दैट्स द रीजन आई फील आई एम इन द लीग बट अदरवाइज आई एम अ वेरी सिंपल पर्सन. आई डोंट रियली टेक एफर्ट्स टू ड्रेस अप. जितनी मेहनत होती है वो मेरी स्टाइलिस्ट करती है एंड आई थिंक इफ आई विन दिस द क्रेडिट गोज टू हर. स्टाइल आइकन वुड बी आई लाइक डेविड बेकहम अ लॉट. आई थिंक ही इज़ वेरी वेरी स्टाइलिश. ही इज़ टोटली हिमसेल्फ. डेविड बेकहम इज़ वन. इंडिया में मिस्टर ऋतिक रोशन. I think he really carries himself very very well so it would be him. यार ये तो एकदम कंफर्ट जोन है मेरे लिए क्योंकि H1N1 नहीं हुआ लेकिन बाकी बुखार और सर्दी के सारे सिम्टम्स हैं मुझमें. चेकअप करा के आ रहा हूँ. इट्स ऑल गुड. इट्स कीपिंग मी कोजी एंड नॉट रियली अनकम्फर्टेबल. गुड इवनिंग मनीष.
गुड इवनिंग। अभिनेत्रियों में कौन पसंद है आपके टीवी जो काफी स्टाइलिश है? एक तो आपके लेफ्ट में खड़ी है यार, इफ यू टॉक अबाउट मेल स्टाइल आइकन कम या ये एकदम ये बहुत नया नया मुझे ड्रेसेस में देख रहा है इसने मुझे। हम बचपन से एक दूसरे को जीन्स टी शर्ट में देख रहे हैं। सो इसके मोबाइल पे अभी मेरा नाम स्टड बॉय ही है, तो ये इसके लिए नया है, शॉकिंग है। या दिस इज अ लिटिल शॉकिंग फॉर मी कि ये इतनी लड़कियों वाले अवतार में। यार उसका क्रेडिट मैं पता नहीं किसको दूं, अभी आप किसको देते हैं वो आप बता दीजिए। हां आप बताइए आपकी कौन सा स्टाइल है। मैंने जैसे कहा कि प्रियंका चोपड़ा, आई लाइक द वे शी कैरीज हरसेल्फ, उसने जो ड्रेसेस पहनती अच्छे लगते हैं। देन दीपिका, लाइक उसकी जो बॉडी है और जो ड्रेसेस पहनती है, आई थिंक इट्स रियली नाइस। मनीष, आप लोग जाएंगे, उससे पहले एक सवाल और पूछा, लेकिन जाने के बाद क्वेश्चन पूछने के बाद आपको दोनों को स्टाइलिश पोज देना है, थोड़ा ड्रामेटिक, थोड़ा हमारा ड्रामेटिक। दो बॉयज के साथ चलेगा तो ठीक है। That's our style. We're just cool and casual. One thing more, जैसे हम लोग शूटिंग करने के लिए मतलब मीरा रोड नहीं करके बाहर जाते हैं, तो वहाँ पे टोल भी लगता है। कितने सहमत हैं ये टोल से आप लोग, क्योंकि ऐसा अबॉलिश करिए जाने की बात सामने आ रही है, सहमत हैं आप इस बात से? See, till the time it's valid, till the time the recovery is done, I think it's fair enough. And after beyond a certain point of time, जब stretch हो जाता है और need से ज़्यादा greed serve करने लगता है, तो I think it should be abolished. आप बोलेंगे किसी? Ditto. एक एक बाइक कटेगी कटेगी। काफ़ी टाइम से सुन रहे हैं कि टोल शिफ्ट हो रहा है, थोड़ा और आगे जा रहा है, बिकॉज बहुत लोग मीरा रोड में रह रहे हैं। लाइक आई नो लॉट ऑफ माय फ्रेंड्स जो वहाँ पर रहते हैं, तो उनके लिए डिफ़िकल्ट हो जाता है। सो आई थिंक एक गवर्नमेंट के नाम पर 20 से 25 से 25 से 30 ऐसे ही शुरू हो गया है, बस कोई पूछने वाला नहीं है। कहीं भी पार्किंग कर लो तो एक चिट्ठी लेकर आ जाते हैं। सो जहाँ पर गवर्नमेंट इफ़ अच्छा यहाँ घुस रहा है कि ये ट्राई करते हैं, हम अच्छा करते हैं, तो आई थिंक वी शुड ऑल टेक केयर ऑफ दीज थिंग्स आल्सो। भारत रत्न सचिन तेंदुलकर ने ये प्रपोजल दिया है कि सीएम को कि ये अबॉलिश किया जाए। उन्होंने कहा कि इमरजेंसी में एम्बुलेंस खड़ी रहती है, हजार तरह की बातें होती हैं, तो इसको मिटा देना चाहिए। सहमत हैं आप? बहुत ही अच्छी बात है। आई बिलीव अवार्ड्स एंड रिवॉर्ड्स आर ऑलवेज देयर टू मोटिवेट पीपल, एंड इफ दे आर फॉर द राइट कॉज दे शुड बी देयर। देखिए यहाँ पे अगर हम डिसाइड करने लगे, हम एक नॉर्मल आवाज हैं, सो आई डोंट नो व्हाट टू से रियली। मैं परेश, मैं गवर्नमेंट से बात करना चाहती हूँ पर्सनली। आई हैव सो मेनी थिंग्स टू स्पीक। लाइक व्हाट? बहुत सारी चीज़ें बात करनी मुझे गवर्नमेंट से, वन टू वन, बिकॉज बहुत लोग टैक्स नहीं भरते हैं, जो भरते हैं वो यू नो दे सफर, एंड देन देयर आर टू मेनी थिंग्स। दे सेड चेंज आएगा, आया है, बट देन किसके बेनिफिट के लिए आया है, किसके नहीं आया है, सो पीपल लाइक अस। किसको? मैं सिर्फ मोटिवेट कर रहा हूँ, इग्नाइट नहीं कर रहा हूँ। थैंक यू सो मच। थैंक यू। विश यू गाइस द सेम। कैसे करते हो यार, मैं फिर पूछ रही हूँ कैसे करते हो? वेरी गुड इवनिंग। चलो श्रद्धा को बुला रही थी। बीबी आप कम हियर, यू हैव टू गिव द बाइक्स। सबसे पहले तो आप दोनों से ये जानना चाहेंगे। वन सेकंड, मैं अपना गाउन ठीक करूंगी, सबसे पहले ये पोज दूंगी।
अभी ढूंढ रही हूँ, अभी मेरा शो अफेयर हो गया ना, अभी मैं ढूंढ रही हूँ लड़का कि कोई हेल्प करे ऐसे पीछे पीछे चले। आप दोनों को अपने आप में सबसे स्टाइलिश चीज क्या लगती है? एटीट्यूड, हां, कॉन्फिडेंस एंड एटीट्यूड। ओके, आप दोनों का स्टाइल आइकॉन, सॉरी, स्टाइल आइकॉन कौन है आपका इंडस्ट्री के? करंट आइकॉन दीपिका पादुकोण। No, I can't point my finger at anyone. Sometimes someone looks really pretty, someone, sometimes somebody else. I think I'd go with her, Deepika. She's quite a stunner. Yeah. Sonam Kapoor, Kangana Ranaut, and yeah, there's so many. Males? Current actor. Yeah, so that'll be great honor. Actually, that's one of the reasons I'm attending these awards today. Because Aisha ki character jo dream girl ka hai, usse style se bahut associate karta hai. So maine socha chalo, let me make a stylish entry here. Thank you so much. Thank you. Thank you. आई थिंक स्टाइल कम्फर्ट है, तो मैं थोड़ा कम्फर्टेबल हूँ व्हाटएवर आई डू। आई थिंक मेरा जो कम्फर्ट है वो मेरा स्टाइल है। अदर दैट आई थिंक द बेस्ट स्टाइलिश थिंग ऑन एनीबडी इज देयर स्माइल। सो आई थिंक दैट प्रीटी मच वर्क्स फॉर एवरीबडी। हाँ जी, ये एक्चुअली ज़्यादा स्टाइलिश आई डोंट नो है कि नहीं है, बट सिंपल। आई थिंक मैन लुक नाइस व्हेन दे सिंपल, व्हेन दे नॉट टू मच ऑफ समथिंग। तो इट्स अ ब्लैक सूट, इट्स गॉट अ लिटिल बिट ऑफ सीक्वेंस ऑन इट, थोड़ा माइकल जैक्सन रेट्रो फील है। सो आई थिंक इट्स रियली कूल, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट आई थिंक वॉट रियली स्टाइलिश इज माई हेयर। आई लव माई हेयर टुडे, सो इट्स डेफिनेटली गॉट बी माई हेयर विद माई सूट विच इज स्टाइलिश। हाँ जी, हाँ जी जी। आई थिंक सलमान की परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है, बहुत ही। हाँ जी, हाँ, तो कुछ बोलूँ मैं? सलमान यूसुफ खान बोलूँ? आई थिंक सलमान यूसुफ खान की परफॉर्मेंस बहुत ही कम। बोलो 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 सर। अच्छा, आई थिंक सलमान यूसुफ खान की परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है, बहुत ही कमाल के। मैंने उनकी रिहर्सल्स देखी है, बहुत ही डेंजरस एक्ट है, बहुत ही ट्रांसफॉर्मेशन एक्ट में। सो आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट एक्ट। सेकंड टू दैट आई थिंक आई लव माई एक्ट, आई लव व्हाट मैं गौतम गुलाटी हम दोनों एक बॉयज़ एक्ट कर रहे हैं, मैन इन ब्लैक। इनफैक्ट जस्ट अ लिटिल सीक्रेट, मैंने अपना परफॉर्मेंस कॉस्ट्यूम पहना हुआ है। बट yeah, it's a very cool act, Men in Black hai, you know, it's nice. Gautam's also got his own, you know, style sense, and both of us coming together. So it's going to be a really funky act. Next. Karan, can you tell us something about your hairstyle? Haan ji. Har ek strips rehte hain aapke, coach karwate hain aap? Haan ji. Aap haircut karate hain kya? Coach. Rose. जी हाँ, मुझे थोड़ा सा फेटिश है बालों के बारे में। मुझे अच्छे लगते हैं जब बाल किसी, आई थिंक मेन की प्रॉब्लम क्या है कि हमारे लिए कुछ ज़्यादा एक्सेसरीज बनती नहीं, हमारे पास ज़्यादा कुछ कपड़े होते नहीं है, बेसिक कपड़े होते हैं। बट द ओनली वन थिंग दैट यू कैन एक्सेसराइज एज अ मैन इज अ गुड हेयर स्टाइल। तो डेफिनेटली यू नो आई लव माई हेयर लाइक दैट, मुझे बड़ा अच्छा लगता है एक्सपेरिमेंट करना। तो मैं रोज़ तो नहीं कटाता, लेकिन हाँ, लेकिन हर 10-15-20 दिन में जाके बाल कटवाता हूँ। जी हाँ जी जी, आई थिंक अगर टोल नाका, हाँ जी, देखिए मेरा ये मानना है कि ये एक्चुअली जो टॉपिक है बहुत ही लंबा है, बट इट्स वेरी सिंपल।
कि अगर एक टोल है, अगर हम टैक्सेस भर रहे हैं तो हमारे टैक्सेस से रोड्स बननी चाहिए, हाईवेज बनने चाहिए, फ्रीवेज बनने चाहिए। अगर टैक्सेस सफाई नहीं करते, अगर जो हम टैक्सेस भर रहे हैं वो लोगों की जेबों में नहीं जा रहे, तो डेफिनेटली आई थिंक अगर एक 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 ब्रिज बन रहा है जो ट्रैफिक को कंट्रोल करेगा, कनेक्टिविटी बढ़ाएगा, उसकी एक एक सर्टन रेवेन्यूरेशन होनी चाहिए। अगर वो एक बार कलेक्ट हो जाए तो डेफिनेटली टोल बंद हो जाना चाहिए। तो आई थिंक आमिर खान इज राइट इन अपीलिंग टू, सॉरी, आई थिंक मिस्टर सचिन तेंदुलकर इज वेरी राइट इन राइटिंग दैट लेटर टू द सीएम। थैंक यू वेरी मच। आई थिंक मेरे बाल बिजी है। आई थिंक हमारी, मेरी और करण की 90% बातें सिर्फ बाल के लिए होती हैं कि तुम्हारा स्टाइलिस्ट कौन है, कहाँ से बाल करवा रहे हो, कितनी बार बाल कटवा रहे। जब मेरी स्टाइलिस्ट अवेलेबल नहीं होती तो एक दो बार करण ने नंबर लिया है, जब मेरी और उसके अवेलेबल होते तो मैं नंबर लेता हूँ। सो आई थिंक हमारे बीच में सबसे ज़्यादा कॉन्वर्सेशन सिर्फ बालों को लेकर होते हैं, कभी कभी। यस, यार आई थिंक सैफ अली खान, इफ यू टॉक अबाउट आर फ्रेटर्निटी, लाइक बॉलीवुड, या आई लव। कि मुझे अवार्ड मिलेगा या नहीं। Hi everyone. Thank you. One second. Done. Thank you so much. All the best. I think my own attitude, because मैं जो भी चीज़ पहनती हूँ, I try to carry it with whatever style it is in, because even if they give you a sack, I think you should be looking nice in it. So it's the attitude that you carry it with. I think my style icon is Audrey Hepburn. और Bollywood industry में, Indian में कौन आपका style है? I like Kareena and Deepika. I don't know, it's the first award, अपने तरीके का पहला award है, so I think I'll just want to feel how it is, because it's the first award, and I think I'll just want to see who actually gets the award. Thank you so much. Thank you. Thank you. यार पूरी लगती हूँ, कम ऑन, अब मेरे, मैं अपनी फेवरेट हूँ, सो आई लव माई सेल्फ। नहीं प्लीज़, नहीं, मैं इतनी बड़ी अपने आप को नहीं सोचती, जितनी हूँ उतना सोचती हूँ, जितनी हूँ उतनी अच्छी लगती हूँ। नहीं मैं क्यों बोलूँगी, आप बोलो। सीवेल शिल्पा शेट्टी यहाँ पर है भी, और वो बहुत ही स्टाइलिश हैं। आई लव द वे शी कैरीज हरसेल्फ एंड द वे शी इज, सो यस, शिल्पा शेट्टी। मेरे पास थैंक यू। ये इतने कॉन्ट्रोवर्शियल क्वेश्चन क्यों पूछ रहे हो यार, आज क्या हो गया तुम्हें? सचिन तेंदुलकर ने एक प्रपोजल भेजा सीएम की तरफ कि टोल लगाओ,
अबॉलिश कर देना चाहिए, अबॉलिश कर दिया जाए तो आप सहमत हैं इससे? क्या कर दिया जाए? हाँ यार, ये बहुत इरिटेट करते हैं, वो छुट्टे ढूंढने में ना बहुत टाइम लग जाता है, इट्स बेटर कि वो ख़त्म हो जाए क्योंकि ट्रैफिक भी उसकी वजह से जाम हो जाता है। हम लोग मीरा रोड में शूट करते हैं और उस टोल की वजह से हम लोग खड़े रहते हैं कम से कम आधे घंटे एक घंटे से, इट्स बेटर वो हट जाए। यस यस ऑफ कोर्स यस, थैंक यू। ये किसी का नहीं, ये मेरा है, पहले तो मैंने कपड़े खुद खरीदे हैं, ये किसी का दिया हुआ नहीं है। मैंने पहना हुआ है JPG पेरिस का बहुत जाना माना डिज़ाइनर, और मैंने आज एक स्कॉटिश स्कर्ट पहना हुआ है, एक किल्ट, और वो भी एक आई थॉट इट वाज डिफरेंट, आई थॉट कि कुछ अलग करना चाहिए, स्टाइल वर्ड्स पहली बार हो रहा है, आई थिंक कुछ डेफिनेटली डिफरेंट करना चाहिए, एंड आई थॉट आई जस्ट बी माईसेल्फ अगेन। What am I liking in it? Is it? I like it all. I like it. What? आपने क्या पसंद किया? वो बताओ पहले. I like the hat. You like the hat? That's a Marnie. I like the skirt. Thank you, JPG. Le lo, le lo. Le lo. मेरा इंतजार थोड़ी कर रहे थे तुम, क्या बात कर रहे हो? I'm so sorry. मेरा तो यही टाइम था, मैं तो जूरी हूँ, मैंने अपना काम कर लिया है। कहाँ ऐसे, अभी तो सॉरी देर हो गई है, अगर मुझे पहले पता होता तो शायद उनको एक्स्ट्रा पॉइंट्स दे देती। अब तो मैं नहीं बोल सकती बिकॉज आई एम पार्ट ऑफ द जूरी, सो आई थिंक आई हैव अ बायस, लेकिन बहुत सारे टीवी एक्टर्स हैं जो बहुत बहुत स्टाइलिश हैं, और आई जस्ट थिंक दैट यू नो लोग उन्हें इतना फॉलो भी करते हैं, तो आई रिमेंबर देयर वाज अ टाइम आई यूज टू वॉच अ लॉट मोर टीवी, अब तो इतना वक्त नहीं मिलता खैर, लेकिन मुझे याद है सुधा चंद्रन के वो बिंदीज काफ़ी रेज हो गए थे, तो हाँ, और अभी सिमोन शी इज़ क्रिएटेड क्वाइट अ स्टाइल स्टेटमेंट विद हर पर्ल्स, तो टीवी इज़ बिकम वेरी वेरी स्टाइलिश, एंड आई थिंक इस किस्म का जो अवार्ड फंक्शन है उनको अक्नॉलेज करता है और उनके स्टाइल को अक्नॉलेज करता है, तो आई रियली थिंक इट्स रियली वंडरफुल।